अब चलते हैं उनके 108 मंत्र पर। ध्यान मंत्र में आपने देख लिया होगा, शिव जी के रूप हैं, फिर विष्णु जी के रूप हैं, अलग अलग रूप इनके आ गए हैं। अब हम लोग दूसरे वाले रूपों में चलते हैं। ध्यान मंत्र में आते हैं ओम ह्रीम भैरवो भूतनाथश्च भूतात्मा भूतभावनः क्षेत्रज्ञः क्षेत्रपालश्च क्षेत्रज्ञ क्षत्रियो विराट। कह रहे हैं कि ओम प्रणव अक्षर, नाद, रीम, अब तो पता ही आपको, भैरवो पता चल गया, भूतनाथश्च भूतों के नाथ, बाबा भूतनाथ। जय बाबा भूतनाथ गुरुदेव। ठीक। ओम रीम भैरवो भूतनाथश्च भूतात्मा भूत भावना, ये नाम जो होते हैं विष्णु सहस्त्र नाम में आते हैं। विष्णु सहस्त्र नाम पढ़ो तो लगता है शिव जी के बारे में याद कर रहे हैं, शिव जी के बारे में पढ़ो तो लगता है विष्णु के बारे में याद कर रहे हैं। अब हम भैरव जी के बारे में पढ़ रहे हो, भैरव जी का नाम भी वही नाम पड़ा जो विष्णु जी का नाम है। भूतात्मा, भूतात्मा यानी सभी भूतों की जो आत्मा है। भूत यानी वो भूत पिशाच वाले तो वो तो है ही है, लेकिन जो जीवात्मा है, सभी भूतों की जो आत्मा है, उन भूत उन भगवान को हम नमस्कार करते हैं। भूतात्मा भूत भावनः क्षेत्रज्ञ क्षेत्रपालश्च क्षेत्रदः क्षत्रियो विराट। क्षेत्रज्ञ क्षेत्रपाल क्षेत्रदः क्षत्रिय, ये सारे नाम कहाँ आते हैं? भगवत गीता में आते हैं। भगवान ने बताया है मैं ही क्षेत्रज्ञ हूँ, भगवान कृष्ण। तो ये नाम किसके हुए? कृष्ण भगवान के नाम हुए। क्षेत्र यानी ये शरीर, क्षेत्र यानी ये मन, क्षेत्र यानी ये आत्मा। इस शरीर का जो पालन करता है, इस शरीर का जो ओनर अधिकारी है, वो है क्षेत्रज्ञ। तो भगवान क्षेत्रज्ञ कह रहे हैं कि यहाँ पर भैरव जी कौन है? क्षेत्रज्ञ है। ठीक है। तो क्षेत्रज्ञ, क्षेत्रपाल इस क्षेत्र का रक्षा करने वाले, क्षेत्रदह इस क्षेत्र को देने वाले, क्षत्रिय इस क्षेत्र की शक्ति, वीर्य, वो भगवान है। और विराट स्वरूप में वही भगवान है। तो ये उनका जो है, एक तो ये शरीर से हो गया, ऊपर से क्षेत्र यानी ये पूरा संसार उन्हीं का क्षेत्र है। तो भगवान भैरव की व्यापक सत्ता और तत्व, ये दोनों इस पहले श्लोक से समझ में आ जाता है। वे भय का विनाश करने वाले हैं, समस्त जीवों की आत्मा है। वे शरीर रूपी क्षेत्र में स्थित आत्मा को जानने वाले वही परम तत्व है। तो क्षेत्रज्ञ एक छोटी आत्मा जीवात्मा, क्षेत्रज्ञ एक परमात्मा, और विराट स्वरूप में ये ब्रह्मांड में है। तो इस प्रकार से भैरव शुरू हुआ तो ओम रीम, और वहां से भैरव कितने नाम आए। तो कहने का अर्थ है ये तांत्रिक शक्ति, तांत्रिक मंत्र के ये अधिपति हैं। कल भी हमने सुना था ये सारे मंत्रों के अधिपति हैं, तांत्रिक शक्तियों के अधिपति हैं भैरव। धर्म रक्षा संतुलन के मूल स्तंभ है दंडपाणी भैरव। कहाँ रहते हैं? नेक्स्ट श्लोक में, श्मशानवासी माशांशी खरपराशि स्मरांतकः रक्तपः पानपः सिद्ध सिद्धिद सिद्ध सेवितः श्मशानवासी। अब आपको स्मशान जाने की जरूरत नहीं है। एक डेफिनेशन स्मशान का मैंने बारंबार बताया, धरती का ऐसा कोई एक हिस्सा बता दो, कोई एक इंच बता दो जहां कोई मरा नहीं है। कोई एक इंच बता दो। अपने बुद्धि को व्यापक करोगे तो हमें लगता है स्मशान यानी जहां मनुष्यों को जलाया जाता है, वो स्मशान। लेकिन स्मशान यानी वो जगह जहां पर मृत्यु होती है, मृत बॉडी होते हैं। तो कीड़े मकोड़े कॉकरोच छिपकलियां, ये सब मरते तो कहाँ जाते हैं? उनका कौन सा स्मशान है? उनका स्मशान यही है, धरती। चूहे मरते कहाँ जाते हैं? ये स्मशान ही धरती है। पेड़ सूखते हैं कहाँ जाते हैं? स्मशान धरती है। पेड़ को तो आप लोग सोचते भी नहीं होगी ये जीवंत है। पेड़ों को जीवंत सोचने लगो। मैंने सोचा है, मैं सोचती हूँ हमेशा, मैंने अपने पेड़ों को नाम दिया। जैसे लोग कुत्ता पालते हैं तो कुत्ते का नाम देते हैं ना, बिल्लियों के नाम देते हैं लोग।
ऐसे आपके घरों में पेड़ होते हैं ना, पेड़, तो उन पेड़ों को आप नाम दो। मैंने मेरे घर के पहले वाले घर के सामने ना 3 पेड़ थे, ऐसे 3। तो मैंने उनका नाम रखा था जग्गू, बल्लू, सुब्बू। घर से बाहर निकलते तीनों का दर्शन होता था, जग्गू, बल्लू, सुब्बू, जगन्नाथ, बल, सुभद्रा और बलदेव। तो मेरी आदत है, मैं जब भी कहीं बाहर जाऊंगी वॉक पर, तो उन पेड़ों को नाम दे करके रखती हूँ, और जब भी जाऊंगी तो उन पेड़ों से बात करती हूँ मैं, कैसे हो, सब ठीक है ना, धूप में बहुत ज्यादा धूप तो नहीं लग रही है, तुम लोग तो कितने अच्छे हो। और मैंने देखा है पेड़ों ने मुझे रिस्पॉन्ड किया है, करते हैं। तो मैंने पेड़ों के नाम रखे हुए हैं, ओके। तो जब कोई पेड़ सूखता है तो मुझे उतना ही दर्द होता है जितने किसी कोई मनुष्य के डेथ पे होगा ना, कि अरे, ऐसा लगता है कि अरे मृत्यु हो गई, मृत्यु तो नहीं होती, लेकिन ऐसा लगता है कि अरे ये पेड़ चला गया, मेरे जीते जी मेरे सामने गया, दुख इस बात का नहीं क्यों मर गया या शरीर छोड़ दिया, दुख इस बात का मेरे सामने क्यों गया। मैं चली जाती फिर चला जाता तू, क्योंकि इतने साल की दोस्ती होती है ना पेड़ों से। आप जा रहे हो उस रास्ते से, वो पेड़ आपसे बात कर रहा है, आपसे दोस्ती है, और वो पेड़ सूख गया सुन नहीं, तो दुख होता है ना, अरे। वैसे तो कहते हैं, तो उस प्रकार से देखा जाए तो स्मशान यानी हर एक इंच, ये धरती ही स्मशान है। तो भगवान भैरव कहाँ है? व्यापक रूप में हर जगह है। मांसांशी, मांसाहार स्वीकार करने वाले। अब बोलो मांसाहार क्या? किसी को मार करके मांस? नहीं भैया, वो सब उनको जरूरत ही नहीं है। जानवर जब नेचुरली मरते हैं, धरती में समा जाते हैं, है ना? तो उनके मांस को कौन लेता है भाई? तुम लेते हो क्या? चूहा मरता है तो तुम नहीं खाते ना, चूहा को तो धरती खाती है ना, मरता है तो। छिपकली मरेगी तो तुम नहीं खाते हो ना, छिपकली को कौन खाता है? भैरव ही ले रहे हैं ना अपने अंदर। शेर मरता है तो शेर को तुम खाते हो क्या? कौन ले रहा है? भैरव, अपने बड़े बड़े दांतों से, विकराल रूप से भैरव जी ले रहे हैं, कटक जा रहे हैं। तो मांसाहारी का अर्थ ये नहीं कि आप लेकर के जाओ, बकरे को लेके जाओ, भैंसे को लेके जाओ, काट के खिलाओ, नहीं, उनको जरूरत नहीं, उनको रोज मिल रहा है उनको। तुम मरते हो, तुम्हारी बॉडी को कोई नहीं जलाए, उसको भी वो गड़प हो जाए। तुम्हारी बॉडी जब जल जाती है, जो हड्डियां बचती है उनको भी वही गड़पते हैं। तो मांसाहारी का अर्थ ये है, ठीक। दूसरा मांसाहारी का अर्थ है, मांस बना किससे? पृथ्वी तत्व, जल तत्व इत्यादि से। उससे जो फल फूल अंडरग्राउंड जो होते हैं, उनको हम लोग मांस कहते हैं। तो अदरक की बलि चढ़ती है, कोहड़े, ये सब जो बड़े बड़े जो होते हैं, जो अर्थ पृथ्वी पर आते हैं, अंडरग्राउंड होते हैं, ठीक है। तो ये सब अंडरग्राउंड जो, उसको भी हम लोग मांस बोलते हैं, क्योंकि उनकी डेंसिटी बहुत स्ट्रांग होती है। तो भगवान को ऐसे फल फूल चढ़ाए जाते हैं, खुश है उससे वो, उनको किसी की जरूरत नहीं है। उनको ये सब खाने पीने से कोई जरूरत नहीं है। अंडरस्टैंड दिस, ही इज नॉट भूखा। वो केवल भाव के भूखे हैं, प्रेम के भूखे हैं। तुम प्रेम से उनको जो चढ़ाओगे वो ले लेंगे, ठीक। तो कहते हैं मांसाहार स्वीकार करने वाले, खरपराशी, खप्पर, कपाल धारण करने वाले, उनको किसी का कपाल चाहिए नहीं। वैसे तो कपाल उन्हीं के पास, सारे कपाल उन्हीं के पास जा रहे, बोला तो मैंने। शेर मरेगा तो शेर का कपाल कहाँ गया? धरती के अंदर। एक अर्थक्वेक आता है और 2 लोग मर जाते हैं, उतने सारे कपाल कहाँ गए? उन्हीं के अंदर। तो कपाल किसने धारण करके रखा है? भैरव जी ने धारण करके रखा है। एक तो वो मरने वालों का कपाल, एक हमारे ऐसे मरने वालों का कपाल। मरने वाले तो हम भी है। ये हमारे कपाल में कौन रहते हैं? भगवान भैरव। और क्या करते हैं? कामदेव का अंत करने वाले। स्मरांत का, कामदेव का अंत करना है नहीं। जब हम अपने आप को भगवान भैरव के चरणों में समर्पित कर देते हैं, ये दुनिया भर की कामनाएं, जिनकी वजह से हमारे अंदर राग और द्वेष के बीज आए, क्रोध के हम साक्षात पुतला बन गए, भगवान उन कामदेव को बोलते हैं अब तुम्हारा काम हो गया, अब तुम जाओ, अब तुम जाओ, अब इसका कपाल मेरे हाथ, अब मैं देखूंगा इसको। तो स्मरांतक का अर्थ यह है कि कामदेव का अंत करने वाले। और कहते हैं रक्तपह पानपह सिद्ध, रक्तपान करने वाले। एक अर्थ तो बहुत क्लियर है, बता तो दिया तुमको, कि कोई जानवर मरता है तो जो रक्त गिरता है, कौन पी रहा है? तुम थोड़ी पी रहे हो।
युद्ध हो रहे हैं, इतने युद्ध हो रहे हैं, उन युद्धों में इतने सैनिक मरते हैं, उनका रक्त पूरा जमीन में जाता है, कौन हजम करता है? स्मशानवासी। यही है। जहां युद्ध हुआ वो जगह क्या बनी? स्मशान। वहां जो रक्त का स्राव हुआ वो कौन लिया? भगवान भैरव। महाकाल के रूप में आकर के, महाकाली के भैरव है ना वो, महाकाल महाकाली के रूप में आकर के वो सारा उन रक्तों को वो वही लेते हैं। और पानपह, पानपह मदिरा, मदिरा, मदिरा मतलब पागलपन। कहीं युद्ध होता है दुनिया में, बिना कारण अकारण युद्ध हो रहा है और इतने लोग मर जाते हैं युद्ध में। क्यों हो रहा है युद्ध? पागलपन। उस पागलपन का एंड करने वाले कौन? भैरव। पानपह मदिरा। बाकी मदिरा भगवान को नहीं चढ़ती तुम लोग, मैंने बताया मदिरा भगवान को चढ़ती है, पैष्ठी गौड़ी माधवी, उसकी रेसिपी भगवान ने दी है कुलाणव तंत्र में, और उसके ऊपर मैंने वीडियोस बनाए हैं, कभी फुर्सत में देख लेना। आसव चढ़ता है, द्राक्षसव चढ़ता है, तुम्हारे बाकी के नहीं चढ़ते हैं। ओके। सिद्ध, स्वयं सिद्ध है। सिद्धिदः, सिद्धि देने वाले हैं। सिद्ध सेवत सेवित, जो सिद्ध लोग हैं वो उनकी, भगवान भैरव की सेवा करते हैं। तीसरे श्लोक में जाते हैं। कंकाल काल शमन, कला काष्ठ तनु कवि, त्रिनेत्रो बहुनेत्रश्च, तथा पिंगल लोचन, कंकालधारी है। कौन सा कंकाल? भाई तुम कंकाली हो, हम सब कंकाली हैं। ये शरीर का चमड़ा निकला तो अंदर क्या है? कंकाल। तो इस शरीर को क्षेत्रज्ञ पहले ही बोल जाता है, क्षेत्रज्ञ है ना, तो क्षेत्रज्ञ के अंदर का जो कंकाल है वो, इस क्षेत्र के अंदर का जो कंकाल है उसको कौन धारण करके रखा है? भैरव। देखो ये एकाकार होने की भावना है। जब कभी भैरव के ध्यान में जाओगे ना, तो जब ये सोचने लगोगे कि मेरे भैरव मेरे अंदर है, मेरे मांसपेशियों में है, मेरे रक्त में है, मेरे मेरे इस पागलपन में है कि मैं भैरव को इतना प्रेम करता हूं, मेरे इस पागलपन में वो भैरव है, मेरे हड्डी हड्डी में, मेरे कंकाल में मेरे भैरव है। कभी कोई व्यक्ति ऐसा अगर खो जाए भैरव के ध्यान में, तो जो नेक्स्ट स्टेज जो होता है ना, जब ऐसे आप खोए हो कि मैं नहीं रहा, ये तो केवल हर एक चीज मेरी अ, भैरव ही भैरव है बस। और जब समाधि में ऐसे खोता है ना, उस समय पे काल, उस समय समय भूल जाता है समाधि में, कब 2 घंटे बीत जाएंगे पता ही नहीं चलेगा। प्यार में डूबा व्यक्ति का ऐसे ही होता है। तो इसलिए यहाँ पर नाम आया कंकाल, काल शमन, जो काल के संहारक है। समय और उसकी गणनाओं को जो धारण करने वाले, काल काष्ठा तनु कवि ही। कवि यानी विद्वान, श्रेष्ठ कवि नाम दिया। बहुत सुंदर नाम है कवि। जो ध्यानी व्यक्ति होता है, कभी जो जो कभी पढ़ाई करने में कभी आप मशगूल हो जाओ, ये मेरे साथ कई बार होता है कि मैं कोई थॉट में खोई हूं, या मैं कोई बुक पढ़ रही हूँ, या मैं कुछ लिख रही हूँ, कितनी भी भीड़ आजू बाजू हो मुझे सुनाई नहीं देता। कोई मुझे बुलाता भी रहेगा, स्मिता स्मिता, मुझे नहीं सुनता हो, मतलब किसी को मेरे कान के पास आकर के जोर से बोलना पड़ेगा स्मिता, तब सुनाई देता है। उस समय पे मुझे समय भूल जाता है, टाइम का वो जिसको होता है ना, समय का होश नहीं। या तो कवियों के अंदर, कवि यानी जो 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 सोचते हैं कुछ, विद्वान होते हैं, उनको समय का होश नहीं रहता। उनकी बत्ती कभी आधी रात को जल जाएगी, कभी दिन में जल जाएगी। तो कह रहे हैं कि आप कवियों में श्रेष्ठ कवि हैं। और कैसे हैं? त्रिनेत्र, बहुनेत्रश्च, पिंगल लोचना, कि आपके 3 नेत्र हैं। 3 नेत्र में दिल नहीं भर रहा भगवान, आपके तो अनेकों नेत्र हैं, हर नेत्र में तो आप ही हैं। और पिंगल नेत्र यानी लाल और भूरे नेत्रों से आप युक्त हैं। पिंगल। कंकाल, तो ये सारे नाम आ गए। जो अस्थियों की माला धारण करते हैं। अच्छा, अस्थियों के कंकाल का एक और अर्थ है कि वैराग्य, कि जो वैराग्य को धारण करते हैं। काल, मृत्यु, समय का जो नाश करते हैं, काल की सभी चीजें उनके अधीन है। जो सर्वोच्च दृष्टा, कवि, रचनाकार है, जिन्होंने पूरे ब्रह्मांड की योजना की, ब्रह्मांड का स्क्रीन प्ले लिखा,
ठीक है। ये सब उनकी सोच है। ऐसे कवि त्रिनेत्र, बहुनेत्र, पिंगल लोचना, कभी क्रोध से भरे हुए, तेज से भरे हुए, ऊर्जा से भरे हुए, प्रेम में भी आंखें लाल हो जाती है पिंगल लोचना, प्रेम से भरे हुए। हम प्रेमी है ना, हमें हमेशा प्रेम दिखाई देता है, हम क्या करें। तो भगवान के क्रोध हमको नहीं दिखता, हमको तो पिंगल लोचना यानी अरे जो प्रेम में बैठे हुए हैं। ठीक है। श्लोक नंबर 4। शूलपाणी खड्गपाणी कंकाली धूम्रलोचन अभीरु भैरवी नाथो भूतपो योगिनी पति। जिनके हाथ में त्रिशूल है, कंकालधारी है, तो मैंने आपको बता दिया। नेत्र उनके धुएं के समान गहरे हैं, धूम्र धूम्रलोचन। और क्या कर रहे हैं, अभय दे रहे हैं, डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूं। और क्या है, भैरवी नाथ हो, भैरवी शक्तियों के स्वामी है, अभी हमने पढ़ा सारे। और क्या करते हैं, भूतपो, भूत गणों पर शासन करने वाले, योगिनी के अधिपति, ऐसे भैरव को नमस्कार है। उन्होंने त्रिशूल धारण किया का अर्थ क्या होता है, शूल पाणी का अर्थ होता है जिन्होंने त्रिशूल धारण किया। कहने का अर्थ है त्रिशूल यानी तीन गुण, सतोगुण रजोगुण तमोगुण। जो सतोगुण रजोगुण तमोगुण को भेद दे, जो तीन प्रकार के दुख, तापत्रय, आदि भौतिक आदि दैविक आध्यात्मिक, तीनों तापों को जो भेद दे, ऐसे जो त्रिशूलधारी, जो जागृत स्वप्न सुषुप्ति तीनों अवस्था को जो भेद करके तुरीय अवस्था में जो पहुंचा दे, ऐसे जो त्रिशूलधारी, शूलधारी, शूलपाणी भगवान भैरव को नमस्कार है। दूसरा नाम दिया खड्ग पाणी, खड्ग। जब कभी भी किसी देवता के हाथ में खड्ग आए, खड्ग का अर्थ होता है ज्ञान, विजडम। जो तलवार, ज्ञान की तलवार से अज्ञान के अंधकार को काट दे। और दूसरा अर्थ होता है खड्ग का, जो न्याय और निर्णायक संहार के प्रतीक है। कंकाली का अर्थ तो मैंने बता दिया, जो अस्थियों से अलंकृत है, और मृत्यु लोक और वैराग का ये द्योतक है। धूम्रलोचन, धुएं जैसी आंखें, कहने का अर्थ है भगवान भैरव की आंखें हैं ना, हर छल, पाप और भ्रम इसको भेद सकती हैं। तो भगवान के सामने तुम जाओ, कितना भी तुम आवरण चढ़ा करके जाओ, वो आवरण काट के तुम्हारे अंदर को झांक सकते हैं। तो धूम्रलोचन यानी जो तुम्हारे छल पाप सबको भेद करके तुमको अच्छी तरह पहचानते हैं, ऐसे जो भैरव हैं, बटुक भैरव, उनको नमस्कार है। अभीरु भैरवी नाथ, अभीरु यानी जिनको डर नहीं लगता। और दूसरा, जो बीरू, जो भयभीत है, उनको जो शरण देते हैं। और शक्ति रूपी भैरवियों के जो अधिपति हैं, भूतपा मैंने बता दिया, भूतों के स्वामी, तामसिक शक्तियों को भी जो नियंत्रित कर ले। भूत का एक अर्थ ये भी होता है कि जो तामसिक शक्तियां हैं उनको जो नियंत्रित कर ले, ऐसे भगवान बटुक भैरव, इनको नमस्कार है। योगिनी पति, 64 योगिनियों का नाम आपने जानते ही हो, 64 भैरव के हमने कल नाम लिए। तो तांत्रिक साधनाओं में इन योगिनियों के जो पति हैं वो योगिनी पति। अब दूसरे वाले में चलते हैं, श्लोक 5। धन दो धन हारी च धनवान प्रति भानवान नागहारो नागपाशो व्योमकेशो कपालभृत। धनदह, धन देने वाले, ऐश्वर्य प्रदान करने वाले। अधनहारी, दरिद्रता, कर्म बंधन, भाग्य में जो कुछ भी गलत हो रहा है, अनफॉर्चुनेट इवेंट्स, उन सबको जो दूर कर दे। अधनहारी, धनवान, प्रतिभावान, समस्त सिद्धियों और दिव्य संपत्तियों के जो अधिपति हैं। साधक को उसकी क्षमता के अनुसार जो प्रतिभावान बनाते हैं, जो साधक को वाक शक्ति देने वाले हैं, ऐसे भगवान भैरव को नमस्कार है। और क्या है, नागहार, नाग के मैंने कई अर्थ बताए। एक तो काल सर्प यानी कि समय,
नागहर का एक और अर्थ होता है, नाग कुंडलिनी से जोड़ते हैं। तो तंत्र में नागिन, नाग शिव जी, नागिन कुंडलिनी, ये कुंडलिनी शक्ति, कुंडलिनी शक्ति जब जागती है, जाग करके यहाँ नागेश्वर भगवान से मिलती है, तो उनको कहते हैं नागहार, जो कुंडलिनी शक्ति के अधिपति हैं। नागपाश, नागपाश का अर्थ होता है पाश यानी बंधन। किसका बंधन है? मोह के बंधन, मृत्यु के डर का बंधन। तो मोह और मृत्यु ऐसे जो नाग हैं, उनको भी जो अपने वश में रखते हैं, शत्रुओं को जो अपने नाग पाश में जकड़ते हैं, ऐसे जो भैरव हैं, इनको नमस्कार है। व्योमकेशः, जो आकाश के समान फैले हुए हैं, जटाजूट वाला जिनका स्वरूप है, जिनकी कोई सीमा नहीं है, ऐसे असीमित भगवान भैरव को नमस्कार है। कपालभृत, जिन्होंने मुंडमाला धारण करी है और स्मशान में रहते हैं, मृत्यु पर जिनका नियंत्रण है, ऐसे भगवान भैरव को नमस्कार है। काल कपाल माली च कमनीय कलानिधि, त्रिलोचनो ज्वलन नेत्र स्त्रीशिकी च त्रिलोचन। वो स्वयं काल है, कपाल माली है, कपालों की माला धारण करते हैं, कमनीय है, परम आकर्षक है। और कैसे? कला निधि, कला की निधि, समस्त कलाएं उनके पास ही है। कहने का अर्थ है भले ही वो भयंकर दिखते हैं, काल कपाल माली, लेकिन उसके साथ साथ वो भयंकरता में भी उनकी इतनी सुंदरता है कि वो बड़े सुंदर, भले ही बयाने दिख रहे हैं, लेकिन वो बड़ा एक दिव्य आकर्षण लेकर के हैं, साधक को सम्मोहित कर देते हैं। सभी कला शक्ति सब कुछ उन्हीं के भीतर है। त्रिलोचन, ये तो बार बार आपको नाम पता है, तीन नेत्रों वाले, अग्नि की तरह जलता हुआ उनका तेजस्वी स्वरूप है। और सिर पर उनके तीन शिखाएं उन्होंने बांध करके रखी हुई हैं, आत्मशक्ति का ये चिन्ह है। अगला श्लोक। त्रिनेत्रा तनयो डिंब शांत शांत जनप्रिय, बटुको बहुवेशश्च खट्वांगो वरधारकः। त्रिनेत्रा, ये तो आपको पता है। त्रिनेत्र तनय, भगवान शिव के ये पुत्र हैं। ठीक। डिंब, डिंब यानी बाल रूपधारी, बाल स्वरूप में जो स्थित हैं, शांत रहते हैं हमेशा, और शांत जनप्रिय है। जो शांत साधक होते हैं ना, ब्रह्मनिष्ठ जनों के वो प्रिय होते हैं। तो एक तो ये त्रिनेत्रधारी महादेव के पुत्र हैं, वो भी लीला हमने सुनी है शिव पुराण से। बच्चे के जैसे हैं, ये हमने सुना है। और बटुक भैरव का ये जो स्वरूप है, गृहस्थों और के लिए बहुत सुंदर ये स्वरूप है। तो इसमें बड़े अच्छे से हम लोग इनकी साधना कर सकते हैं। आगे चलते हैं, आठवां श्लोक। भूतादक्ष पशुपति भिक्षुक भिक्षुक परिचारक, दूर्ति दिगंबरो शूरो हरिणा पांडुलोचन। कहते हैं भगवान जो है वो धूर्ति, धूर्ति यानी बड़े चतुर हैं। पहले तो बोला भूताध्यक्ष, भूताध्यक्ष यानी कि बहुत समस्त भूत प्रेत इत्यादि के जो अध्यक्ष हैं। पशुपति, जो हम जीव पशु के जैसे हैं, तो हमारे जो स्वामी हैं। भिक्षुका, भिक्षुका यानी वैराग्य रूप। भगवान को भिक्षा की जरूरत नहीं है, लेकिन भगवान हमसे भिक्षा मांगते हैं, एक भिक्षा, प्रेम की भिक्षा। ठीक। भगवान ये भिक्षा मांगते हैं कि हमने जो जो अपनी सकाम इच्छाएं बना करके अपने को जो बांध लिया है, उन सभी का हम त्याग करके भगवान के चरणों में डाल दें। तो भगवान को भिक्षा अगर चाहिए, तो तुम्हारे त्याग की भिक्षा, तुम्हारे प्रेम की भिक्षा, तुम्हारे समर्पण समर्पण की भिक्षा। तो भगवान भिक्षुक रूप में इन तीनों चीजों को आपसे मांग रहे हैं। और कहते हैं यहाँ पर भूतादक्ष पशुपति भिक्षुक परिचारक। परिचारक यानी भगवान भक्तों के परिचारक हैं। भगवान भक्तों के सेवक के रूप में अपने आप को प्रस्तुत करते हैं। जो भक्त अपने आप को समर्पित करता है, भगवान उसके सेवक बन जाते हैं। और भगवान करुणा से भरे हुए हैं, भगवान भक्तवत्सलता से भरे हुए हैं। तो भगवान अपने भक्तों के परिचारक हैं। धूर्ति दिगंबरा शूरो हारिणा पांडुलोचना, भगवान धूर्ति है, अत्यंत चतुर है,
दिगंबर है, दिशाओं को उन्होंने अपना वस्त्र बना लिया है, पराक्रमी है, और हरिण, हिरण के जैसे तेजस्वी और चंचल है, और नेत्र पीले रंग के हैं। चलिए, प्रशांत शांति व शुद्ध शंकर प्रिय बांधव अष्टमूर्ति निधिश्च ज्ञान चक्षु तपोमय, इसमें जो नाम एग्जैक्टली जो दिया है ना, ये एकदम उन्होंने विष्णु सहस्त्रनाम से लिया है। उसमें भी भगवान का ही नाम आता है, प्रशांत शांतिदः शुद्ध, और शंकर प्रिय बांधव, कि जो प्रशांत हैं, जो शांति का दान देने वाले हैं, जो अत्यंत शुद्ध हैं, भगवान शंकर के परम प्रिय बंधु, आत्मीय और सहयोगी हैं। ऐसे कौन है? भगवान विष्णु, ये उनका नाम है। तो भैरव भगवान विष्णु के रूप में, फिर कहते हैं अष्टमूर्ति रूप में, यही संपूर्ण निधियों के रूप में ये प्रकट है। जो अष्टमात्रिकाएं हैं, उनके भैरव बनकर के जो प्रकट है, अष्ट सिद्धियों के जो भैरव बनकर के प्रकट हैं, ये उस रूप में भी है। ज्ञान चक्षु, दिव्य चक्षु देने वाले, ये भगवान जो बिल्कुल तपोमय है, तपस्वी स्वरूप से युक्त है, ऐसे भगवान को नमस्कार है। आगे कहते हैं अष्टाधारा षडाधारा सर्पयुक्त शिखीसकः भूधरो भूधराधीशो भूपतिर भूधरात्मज। अष्टाधार, आठ तत्वों, आठ शक्तियों को जो धारण करने वाले, अष्टाधार यानी प्रकृति के अष्टधा प्रकृति, अष्टधा प्रकृति को धारण करने वाले जो भगवान है, उनको नमस्कार है। षड आधार, हमारे शरीर में छह चक्र हैं, तो उन छह चक्रों के जो स्वामी हैं, वो षड आधार। और सर्पयुक्त, ये मैंने बार बार बताया, जिनका शरीर नागों से सुशोभित है, नागों से अलंकृत है। शिखी सख, जो शिखी कार्तिकीय और स्कंद के मित्र और उनके सहचर हैं। आगे के श्लोक पढ़ते हैं। कंकालधारी मुंडी च आन्यत्र यज्ञोपैपीतवान जम्बणो मोहन स्तंभी मारण क्षोभणस्तथा। वे कंकालधारी हैं, ये मैंने बता दिया पहले। मुंड माला पहनते हैं, बता दिया। आंतों का यज्ञोपवीत धारण करते हैं, आंतों का यज्ञोपवीत धारण करते हैं। ये भगवान नरसिंह के बारे में बता रहे हैं। भगवान नरसिंह ने ये किया था, हिरण्यकशिपु को फाड़ा, फिर उसके आंतों को निकाला और गले में धारण कर लिया। तो यहाँ पर अभी विष्णु भगवान का नाम लिया, अब यहाँ पर नरसिंह भगवान के चरित्र को बता रहे हैं। भैरव का जब हम लोग ये पढ़ेंगे तो उसमें ये चरित्र आता है। ठीक है। मुंडमाला पहनते हैं, आंतों को यज्ञोपवीत की तरह धारण करते हैं। शत्रुओं को जड़ बना देने वाले जम्भृण शक्ति, मोह में डालने वाले मोहन कृष्ण भगवान और मोहिनी शक्ति, स्तंभन करने वाले बगलामुख, मारण करने वाली शक्ति महाकाल, और क्षोभण कंपन करने वाली जो शक्ति है, ये भगवान, ऐसे जो भैरव हैं, इनको नमस्कार है। आगे, शुद्ध नीलांजन प्रख्यो दैत्य मुंडभूषित बलि भग्नायो बालो बाल पराक्रम। भगवान शुद्ध नीलांजन के समान दीप्त हैं। वे दैत्यों का संहार करने वाले हैं, मुंडों से अलंकृत हैं। वे बलि का स्वीकार करते हैं। बलि यानी आत्मबलि, आपके प्यार की बलि, आपके जो षड रिपुओं की बलि, आपके मैं पन होकर के बकरे बनने की बलि, आपका मैं कुछ हूं भैंसा बनने की बलि, आपके भैंस बुद्धि की बलि, आपके काम वासनाओं की बलि, ये सब भगवान स्वीकार करते हैं। किसी मूक जानवर को काट करके भगवान को अर्पित करना अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए, ये सही नहीं है। ये बलि को तोड़ने वाले भी हैं, बाल रूप में ये अति पराक्रमी है। तो बलि भुग का एक ही अर्थ लगाना हमेशा, प्रेम पूर्वक भक्त की समर्पित प्रेम की बलि को वो स्वीकार करते हैं। मांस या रक्त नहीं, अथवा बल्कि अहंकार, काम, क्रोध, लोभ, ये जो आंतरिक बलि है, ये भगवान स्वीकार करते हैं। इसमें जो दूसरा नाम दिया, बलि भंगनयो, उसका क्या अर्थ है? कि जब कभी बलि का अहंकार या पाखंड होता है, जो बलि के नाम पे ड्रामे हो रहे हैं ना,
ये पाखंड है। तो जहां बलि का पाखंड होता है उसको भगवान स्वीकार नहीं करते हैं, उसको भगवान तोड़ते हैं। फिर आगे का नाम है बालो अबाल पराक्रम। बटुक भैरव भले बालक रूप में है, फिर भी वो बड़े पराक्रमी है और शौर्य वीर से निपुण है। सर्वापत्तारणो दुर्गो दुष्टभूत निषेवितः कामी कला निधि कांत कामिनी वशकूदवशी। कहते हैं कि भगवान सर्व आपत्तारणों, हर प्रकार की आपत्ति से दूर करने वाले, दुर्गो दुष्ट भूत निषेवितः, भगवान भैरव सबके आश्रयदाता हैं, रक्षक सबके वो हैं, सभी की आपत्तियों को हरने वाले हैं। जब जीवन में कोई रास्ता दिखाई न दे और जब चारों ओर हम संकट से घिर जाएं, तो एक बार केवल भैरव को याद कर लो। बस भैरव को याद करने मात्र से उन संकट से निकलने का रास्ता हमको मिल जाता है। भैरव का नाम एक पुल की जैसा है, ब्रिज की जैसा, जो हमको उन संकटों से पार लगा देगा। आगे नाम दिया दुर्ग है, कि भैरव दुर्ग यानी भैरव वो अभेद सुरक्षा कवच है। और उस सुरक्षा कवच से जिससे हमारी वो रक्षा करते हैं पापियों से और असुरों के लिए, असुरों से, ठीक है। और दुष्ट भूत निषेवित, भैरव देवताओं के ही नहीं बल्कि भूत प्रेत पिशाचिनी डाकिनी इत्यादि सभी के आराध्य हैं। तांत्रिकों के लिए वे अग्नि की तरह हैं, साधक को जो सिद्ध बनाते हैं, और जो अधम व्यक्ति होता है उसको भगवान भैरव भस्म बना देते हैं। कहने का अर्थ है जो साधक है, जो देवता सतोगुणी साधक है, वो तो देवता के जैसे पूज रहा है उनको, उनको तो भगवान बहुत प्रेम देते हैं। लेकिन जो तमोगुणी रूप में आकर के भगवान को पूज रहा है, भगवान उसको भस्म करते हैं। लेकिन भस्म करके भी फिर अपने ऊपर उसको लपेट लेते हैं। क्यों? क्योंकि भगवान करुणा के सागर है। ठीक है। तो ये हो गई बात। फिर भगवान कामी है। कामी का अर्थ है कि कामेश्वर कामेश्वरी के रूप में उनके मिलन से ही ये ब्रह्मांड गतिमान होता है। तो भगवान वैसे कामी है। भगवान कला निधि कांता है, समस्त कलाओं के सार हैं, उनको वश में करने वाले हैं। कामिनी वशकृत वशी, वे वशीकरण के अधिपति हैं। मन और माया दोनों को वश में करने की वो सामर्थ्य रखते हैं। अगला श्लोक, जगद रक्षा करो अनंतो माया मंत्र औषधीमय सर्वसिद्धि प्रदो वैद्य पर्व विष्णु करो तुषम। अभी आगे कहते हैं कि भगवान क्या करते हैं? जगत की रक्षा। तो भगवान जगत की रक्षा करो, जगत की रक्षा करने वाले भगवान भैरव को नमस्कार है। और कैसे हैं? नाम देखो, बिल्कुल एकदम भगवान विष्णु के नाम है। जगत रक्षा करो जगन्नाथ, अनंतो, अनंत भगवान विष्णु का नाम है। ठीक है ना, अनंत शेष नाग पे जो शैया करते हैं। अनंतो माया, माया मंत्र औषधि मया, कि ये जो माया, योग माया, इनका जो इनका जो रोग लोगों को लगा हुआ है, उनके योग माया से दूर करने के लिए जो मंत्र स्वरूप है वो भी भगवान भैरव है। साधना का विज्ञान देने वाले भगवान भैरव हैं। और इस दुनिया में जो हमको रोग लग गया है, भव रोग लग गया है, इसकी औषधि, इसकी चिकित्सा, तंत्रोपचार, ये तीनों के अधिपति भगवान ही हैं। माया मंत्र औषधिमयी, माया मंत्र औषधि तंत्रोपचार, तीनों के वे अधिपति हैं। और नाम आता है सर्व सिद्धि प्रदो, हर प्रकार की सिद्धि देने वाले। वैद्य, वैद्य हैं हमारे, कि हमको बीमारियां लगी हुई है, हमारे वैद्य, हमारे ये डॉक्टर हैं। आगे कहते हैं प्रभ विष्णु, ये भी विष्णु, प्रभ विष्णु, ये विष्णु सहस्त्रनाम में नाम आता है। तो कहते हैं ये प्रभ विष्णु है, अर्थात भगवान विष्णु का वो स्वरूप जो सभी के पालन करते हैं। तो विष्णु के समान ये पालन करता रूप है। क्षम करोति, कहते हैं कि जो अंत में सबको शांति देने वाले हैं, शम यानी शांति, जो सबको शांति देने वाले हैं, ऐसे भगवान। जगद रक्षा करो अनंतो माया मंत्र औषधिमय सर्वसिद्धि प्रदो वैद्य प्रभ विष्णु रतिव ह्रीम ओम नमः। शम करने वाले, सबको शांति देने वाले आपको नमस्कार है। अंत में हमने ह्रीम ओम भगवती के नाम से और ओम प्रणव से इसका हमने एंड किया। तो ये हो गए भैरव के इतने सारे स्वरूप
भैरव के इतने सारे नाम और ये 108 नाम के भाव। जब कभी आप अगली बार भैरव जी को देखना, जहां नजर टिके, हर एक अंग प्रत्यंग भैरव जी का सुंदर है। आंखें टिके तो काला लगाया ना आंखों में, बस वो मोहिनी शक्ति आंखों में धारण करके रखा है। सर्प को अगर लगा लिया तो सर्प, काल सर्प तुम्हारे जी, उसको उन्होंने धारण करके रखा हुआ है। काले नेत्रों में करुणा बह रही है, ऐसा ध्यान। पैरों का ध्यान आया, नूपुर का ध्यान आया, प्रलयकारी नूपुर का ध्यान कर लो, बच्चे वाले नूपुर का ध्यान कर लो, सिद्धियों का ध्यान कर लो, जिस भी अंग प्रत्यंग को देखो, बस भैरव के करुणामय स्वरूप का। अगर कभी बलि वाला स्वरूप सामने आता है, भैरव को बलि तुम्हारी केवल प्रेम की, समर्पण की और त्याग की चाहिए। तो इस प्रकार से ये एक एक दो बार वापस से सुनना इसको ध्यान से। जितनी बार सुनोगे उतनी बार तुम्हारा भाव भैरव के प्रति स्ट्रांग होगा।